Assalamu alaikum, my dear students and viewers. Today I am going to deliver a lesson for class 9th subject English, and our today's topic is Sheikh Nuruddin Wali rahmatullahi ala, and this is written by Professor G.R. Malik. First off, we will know who is Professor G.R. Malik, the writer. Professor G.R. Malik, born in 1945, is a professor of English. Under a postdoctoral Commonwealth Fellowship, he studied at the University of Cambridge, UK in 1987-88. His areas of specialization are British English poetry and comparative literature. So, we know about him. He's a Kashmiri also. And he was born in 1945. He is alive. Professor Malik's publications are Iqbal and the English Romantics, that he has written in 1988, Rasul Mir Sahitya Academy in 1999, The Bloody Horizon, A Study of Iqbal's Response to the West in 1991, Romantic Criticism for Igno 1999, and an Urdu book, Surud Sehre Afreen in 1993. So far as this lesson is concerned, Sheikh Nuruddin Wali, we know about, hum iske mutalik इससे पहले भी आपने छठी सातवें और आठवें में भी पढ़ा होगा, हु वाज शेख नूरुद्दीन वली। इसकी अगर आप बड़गाम गए होंगे कभी, चरार शरीफ में शेख नूरुद्दीन वली की जियारत उधर है, तो इसको नुद्रिश के नाम से भी जाना जाता था। तो शेख नूरुद्दीन वली को शेखुल आलम के नाम से भी जाना जाता है। ट्रू सेंट्स आर इन सर्च ऑफ गॉड, जो हकीकी जाहिद परहेजगार होते हैं, सूफी होते हैं, सूफी सेंट्स मीन्स सूफी, वो अल्लाह की तलाश में रहते हैं एंड देयर ओन्स, और वो अपने मन को पाना चाहते हैं। जैसे इकबाल ने कहा है, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागी जिंदगी, तू अगर मेरा न बनता, न बन अपना तो बन, यानी वो अपने आप को पहचानने की कोशिश करते हैं। They renounce all the worldly comforts and pleasures to know their God. They are leaving the world pursuits, the world comforts, the luxurious. They are leaving the luxury. वो जिंदगी के ये जो आराम आसाइश, इनको छोड़ देते हैं और अपने अल्लाह की तलाश में निकलते हैं। And they are living the simple life. Simplicity and truth is their hallmark. और सादगी इनकी जो क्या है, इनकी निशानी होती है, और सच्चाई, सादगी और सच्चाई इनकी निशानी होती है। तो अगर आपने शेखुल आलम के बारे में भी सुना होगा, उसी ने कहा है अनपोश तेलिये वन पोश, दैट इज अबाउट द एनवायरनमेंट, अपने माहौल के मुतलिक, अब हमारी रिजिक के मुतलिक उसने कहा अनपोश तेलिये वन पोश। देर आर सो मेनी बुक्स आप शेखुल आलम, and that has been now been translated into English also. तो शेखुल आलम ने क्या किया, शेखुल आलम ने ये जो शायरी की है, तो इनकी इसकी जो शायरी है उसको क्या, उसको कहते हैं शेख शुक। जैसे ललित दत्त की जो शायरी उसको कहते हैं ललवाक। Now you will look at your book at page number 24. I will read it. For many long centuries, Kashmir has been known as Rishivar, the Valley of Rishis. For long many centuries, Kashmir has been, yani bahut sadiyan pehle Kashmir ko kya kaha jata tha, Rishivar. Why Rishivar? Because this was the place of Rishis. There were Rishis and Munis. Yahan Muni aur Rishi hua karte the, Sufi buzurg hua karte the. इसको पिरवर भी कहा, इसीलिए इसको पिरवर भी कहा जाता था। दिस इज बिकॉज
रिशीज वायर फाउंड इन ऑल पार्ट्स ऑफ द वैली, क्योंकि हर अगर आप जाएंगे, अगर आप कश्मीर कश्मीर में घूमेंगे तो हर जगह आप देखेंगे किसी न किसी बुजुर्ग की जियारत है। अगर आप बड़गाम जाएंगे वहाँ भी जियारत है, अश्मुकाम जाएंगे वहाँ भी जियारत है, अगर आप अपने इलाके के शाहनगर जाएंगे शाहनगरी जाएंगे वहाँ भी जियारत है, अगर आप पखरपुरा जाएंगे वहाँ भी जियारत, गर्ज के हर जगह अगर आप ढूंढेंगे तो हर जगह जियारत कहीं ना कहीं, क्योंकि ये ऋषियों और मुनियों की सरजमीन थी। दे लिव्ड अ वेरी सिंपल एंड ऑस्टियर लाइव्स, उन्होंने कैसी जिंदगी गुजारी, सादी जिंदगी और परहेजगाराना, सिंपल, ऑस्टियर मीन्स सिंपल, ए यू एस टी ई आर ई, ऑस्टियर मीन्स वेरी सिंपल लाइफ, सिंपल, दे लिव्ड द सिंपल लाइफ। Most of them were vegetarian and considered it a sin to kill a living being. और इनमें ज़्यादा क्या था? They were vegetarian. They were eating only vegetables and they were not killing any animal for food and they were taking it as a sin. वो किसी जानदार को मारना गुनाह समझते थे, इतने वो परहेजगार थे। And they live like hermits. और वो hermit, जैसे hermit होता है, someone hermit. Hermit means someone who lives alone, जो अकेला ही रहना पसंद करता है। And doing penance, what does the penance mean? P-E-N-A. What does the penance means? Penance here means, अगर हम उर्दू में लिखेंगे, तोबा या इस्तिगफार भी कहते हैं हम इसको, इस्तिगफार, इस्तिगफार। और वो तोबा इस्तिगफार कर एंड सर्विंग कॉमन पीपल इन सेवरल वेज, मेनली बाय प्लांटिंग शेडी ट्रीज। वो तो उन्होंने बहुत से काम किए हैं लोगों की भलाई के लिए, दे वर प्लांटिंग शेडी ट्रीज। अगर आप देखेंगे कश्मीर में हर जगह आप देखेंगे ये जो कदीम चनार है, हर जगह, हर एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर के दूरी पे आप देखेंगे ये शेडी ट्रीज है, जिनमें हम जिनसे हम साया हासिल करते हैं, जैसे ये क्या कहते हैं, कोई चनार के दरख्त हैं, ये इन्हीं बुजुर्गों ने लगाए थे, जो क्या कर जो जहाँ जाते थे और ये दरख्त लगाए थे फॉर द ट्रेवलर्स टू रेस्ट, ताकि जो मुसाफिर आए, जो सफ़र करने वाला हो, वो इसमें रेस्ट करे। तब पैसेंजर शर्ट नहीं हुआ करते थे, इसीलिए आया था कि अगर कोई थका मांदा आ जाए, वो सफर में होगा तो वो वहाँ बारिश से भी बच जाएगा और धूप से भी बच जाएगा। इंशाल्लाह वी विल कंटिन्यू इट टुमारो। थैंक्स।